नमस्कार दोस्तों, आज होली है। और देखिए, जब भी होली का त्यौहार आता है तो बहुत से लोग उसे हुड़दंग, शोर शराबा और हिंदू मुस्लिम में बढ़ते तनाव के नज़रिए से इसको एसोसिएट करते हैं। मेरे ख्याल से जो काफ़ी हद तक सही भी है, लेकिन ये भी सच है कि होली का मतलब होता है बदलता मौसम, फूलों की रंगत, अच्छे पकवान, दोस्तों का साथ, मस्ती और गीत संगीत। तो आज हम बात करेंगे उस होली पोइट्री की जिसे गढ़ा था इस्लाम के अनुयायियों ने, यानी कि मुस्लिम कवियों ने। मुगल काल में भी होली केवल हिंदुओं का त्यौहार नहीं था। अगर इतिहासकारों की माने तो औरंगज़ेब को छोड़कर बाकी जितने भी मुस्लिम शासक रहे हैं वो इसे बड़े उत्साह से मनाते थे। सम्राट अकबर, जहांगीर और बहादुर शाह जफ़र जैसे मुग़ल सम्राट होली के रंग में रंगे जाते। अकबर के दरबार में होली को ईद गुलाबी या आबेपाशी कहा जाता था, जिसका अर्थ है गुलाबी ईद, यानी रंगीन फूलों की बौछार। बात करते हैं जहांगीर की, तो वो भी बड़े ही होली प्रेमी थे। उन्होंने महफिल होली का आयोजन किया जहां वे अपनी पत्नी नूरजहां के साथ होली खेलते थे। कई चित्रकारों ने जहांगीर और नूरजहां की होली खेलने के दृश्य भी चित्रित किए। अगर आखिरी मुग़ल सम्राट बहादुर शाह जफ़र की बात करें, जो कि खुद भी अपने आप में काफ़ी बड़े पोएट थे, जाने माने, उनके समय में भी उनके लिए होली का एक विशेष महत्व था। उनके दरबार में हिंदू मंत्री उन्हें गुलाल लगाते थे और जफ़र खुद भी होली के फाग लिखते थे, जो आज भी बहुत लोकप्रिय है। अगर कवियों की बात करें तो सूफ़ी संत बाबा बुल्ले शाह ने अपनी रचनाओं में होली का उल्लेख किया है। उनकी एक बड़ी ही प्रसिद्ध रचना है, होली खेलूंगी कहकर बिस्मिल्लाह, नाम नबी की रतन चढ़ी, बूंद पड़ी इल्लल्लाह, रंग रंगीली उही खिलावे, जो सखी होवे फनाफी अल्लाह, होली खेलूंगी कहकर बिस्मिल्लाह। सूफ़ी शायर शाहनियाज़ कहते हैं कि होली होए रही है अहमद जिया के द्वार, हज़रत अली का रंग मनो है हसन हुसैन खिलार, ऐसो होली की धूम मची है। मेरे ख्याल से जो लोग होली को सिर्फ एक हिंदू त्यौहार की नज़र से देखते हैं, उनसे बड़ा नादान कोई हो नहीं सकता। हकीकत की बात यह है कि होली सिर्फ एक त्यौहार ही नहीं है, बल्कि जो हिंदुस्तान की जो एक कौमी एकता है, उसकी भी एक मिसाल है। और अगर हम लोग यहाँ पर देखें, बात तो हिंदुस्तान की हो रही है, लेकिन हम लोग यहाँ पर अमेरिका में अगर आप बाहर देखें तो एंटायर साउथ एशिया, हमारे नेबर्स पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, हम लोग सभी लोग मिल के होली मनाते हैं यहाँ पर। और कभी भी यहाँ पर वो बातें नहीं दिखती हैं जो जिसको गंगा जमनी तहज़ीब कहते हैं। वो अगर आपको गंगा जमनी तहज़ीब देखनी है तो आपको गंगा और जमुना से बहुत दूर निकलना पड़ेगा, आपको हिंदुस्तान के बाहर जाना पड़ेगा, और वहाँ पे आपको वो एकता दिखेगी जो एकता शायद अपने देशों में, ये लोग जब अपने अपने देशों में रहते हैं वहाँ पर वो एकता देखने को नहीं मिलती। खैर, थोड़ा आगे बढ़ते हैं। एक शायर हुए हैं ख्वाजा हैदर अली आतिश, वो कहते हैं कि मुझसे छेड़ करत नंदलाल, लिए ठाड़े अबीर गुलाल, ढीठ बई जिनकी बरजोरी, औरन पर रंग डाल, मुझसे छेड़ करत नंदलाल। जोश मलिहाबादी को सुन ले, वो क्या कहते हैं। तो जोश मलिहाबादी की उनकी जो शायरी है वो भी होली के रंगों से सराबोर है। गोकुल बन में बरसा रंग, बाजा हर घर में मृदंग, खुद से खुला हर एक जूड़ा, खुद से खुला हर एक जूड़ा, हर एक गोपी मुस्काई, हृदय में बदरी छाई, हृदय में बदरी छाई। अब रस खान क्या कहते हैं, उन्होंने ब्रज की होली का बड़ा ही अच्छा वर्णन किया है। उनकी कुछ पंक्तियाँ इस प्रकार हैं कि फागुन लाग्यो सखी जब तैं, तब तैं ब्रजमंडल में धूम मच्यो है, नार नवेली बचे नहीं एक, बिसेख मरे सब प्रेम अच्यो है। अब देखिए, इतिहास में होली ने धार्मिक सीमाओं को पार करते हुए सभी समुदायों को एक साथ लाने की एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। आखिर में मैं आपको नज़ीर अकबराबादी की होली की इस नज़म के साथ छोड़े जाता हूँ। और अगर आपको लगता है कि हमारा प्रयास ये वाजिब है, आपको पसंद आ रहा है, तो हमें सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिए।
नज़ीर अकबर आबादी साहब। जब फागुन में रंग झमकते हों तो देख बहारें होली की, और दफ के शोर खड़कते हों तब देख बहारें होली की, परियों के रंग दमकते हों तब देख बहारें होली की, खुम शीशे जाम छलकते हों तब देख बहारें होली की, महबूब नशे में छकते हों तब देख बहारें होली की, हो नाच रंगीली परियों का, बैठे हों गुलरू रंग भरे, कुछ भीगी ताने होली की, कुछ नाज़ो अदा के ढंग भरे, दिल भूले देख बहारों को और कानों में आहंग भरे, कुछ तबले खड़के रंग भरे, कुछ ऐश के दम में मुँह चंग भरे, कुछ घुंघरू ताल छनकते हों तब देख बहारें होली की। सामान जहाँ तक होता है उस इशरत के मतलूबों का, वो सब सामान मुहैया हो और बाग खिला हो ख्वाबों का, हर आन शराबें ढलती हों और ठठ हो रंग के डूबों का, इस ऐश मज़े के आलम में एक गोल खड़ा हो महबूबों का, कपड़ों पर रंग छिड़कते हों तब देख बहारें होली की, गुलजार खिले हों परियों के और मजलिस की तैयारी हो, कपड़ों पर रंग के छींटों से खुश रंग अजब गुलकारी हो, मुँह लाल गुलाबी आँखें हों और हाथों में पिचकारी हो, उस रंग भरी पिचकारी को अंगिया पर तक कर मारी हो, सीनों पे रंग ढलकते हों तब देख बहारें होली की, उस रंग रंगीली मजलिस में वो रंडी नाचने वाली हो। देखिए यहाँ पर आप शब्दों पर मत जाइए, क्योंकि एक नौटंकी की विधा है और उसमें जो नाचने वालियाँ होती थी उस समय जो उसका लोकल डायलेक्ट था वो लोकल डायलेक्ट वही है, उन्होंने वही यूज़ किया है, तो उस पर बिल्कुल ना जाइए, आप इस नज़्म का मज़ा लीजिए, ठीक है। चलिए, उस रंग रंगीली मजलिस में वो रंडी नाचने वाली हो, मुँह जिसका चांद का टुकड़ा हो और आँख भी मै की प्याली हो, बदमसत बड़ी मतवाली हो, हर आन बजाती ताली हो, मैं नोशी हो बेहोशी हो, भड़वे के मुंह में गाली हो। अब देखिए इसमें भी अब भड़वा भी एक गाली के जैसा यूज़ किया जाता है, लेकिन भड़वा बोलते थे जो नौटंकी में जो नाचने वाली होती है, वो आपने अगर देखी हो तो उसमें नाचने वाली के साथ एक व्यक्ति होता है जो उसका साथ देता है, उसको उस भाषा में भड़वा ही बोलते हैं। मैं नोशी हो बेहोशी हो, भड़वे के मुंह में गाली हो, भड़वे भी भड़वा बकते हों तब देख बहारे होली ही। देखिए वो जो चीज़ें वो लोग बोलते हैं, जो उनका एक्ट होता है जिसमें बहुत सारी गालियाँ होती हैं, उस पूरे एक्ट को भड़वा बोलते हैं, मतलब भड़वे का भड़वा। भड़वे भी भड़वा बकते हों तब देख बहारें होली की, और एक तरफ दिल लेने को महबूब भवैयों के लड़के, हर आन घड़ी गत भरते हों, कुछ घट घट के कुछ बढ़ बढ़ के, कुछ नाज जतावें लड़ लड़ के, कुछ होली गावें अड़ अड़ के, कुछ लचके शोख कमर पतली, कुछ हाथ चले कुछ तन भड़के, कुछ काफिर नैन मटकते हों तब देख बहारें होली की। ये धूम मची हो होली की और ऐश मज़े का झक्कड़ हो, उस खींचा खींच घसीटी पर भड़वे रंडी का फक्कड़ हो, माजनू शराबें नाच मज़ा और टिकिया सुल्फा कक्कड़ हो, लड़भड़ के नज़ीर भी निकला हो, कीचड़ में लत्थड़ पत्थड़ हो, जब ऐसे ऐश महकते हों तब देख बहारें होली की, जब ऐसे ऐश महकते हों तब देख बहारें होली की। आप सभी को होली की बहुत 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 शुभकामनाएं।